हेलो बच्चों, आज इस वीडियो में हम सीखेंगे 10 चॉकलेट के नाम। तो सबसे पहले बच्चों आता है डेयरी मिल्क चॉकलेट। ये चॉकलेट खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। बच्चों, ये है किटकैट चॉकलेट। किटकैट चॉकलेट ये खाने में बहुत ही क्रंची होती है। बच्चों, ये है मंच चॉकलेट। मंच चॉकलेट खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। बच्चों, इसे कहते हैं स्निकर्स चॉकलेट। इस चॉकलेट को खाने में मूंगफली जैसा स्वाद आता है। बच्चों, ये है 5 स्टार चॉकलेट। 5 स्टार चॉकलेट ये खाने में बहुत ही मज़ेदार होती है। मिल्की बार चॉकलेट, इसे कहते हैं मिल्की बार चॉकलेट। क्या बच्चों आपने ये चॉकलेट खाई है? इसे कहते हैं फेरेरो रोसे चॉकलेट। इस चॉकलेट को खाने से अलग ही स्वाद आता है। ये बहुत ही टेस्टी होती है। जेम्स, क्या बच्चों आपने जेम्स खाए हैं? ये रंग बिरंगी चॉकलेट होती है। बच्चों, इसे कहते हैं किंडर जॉय। किंडर जॉय। तो बच्चों, आज हमने सीखी 10 चॉकलेट के नेम। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय बच्चों।